ये गाड़ी है बोलेरो पावर प्लस का ही है, क्योंकि इसका कुछ स्टिकर वगैरह निकला हुआ है, आप देख सकते हैं बोलेरो का। और इसमें इशू क्या आ रहा है कि एक इसका जो चाबी था रिमोट वाला वो खो गया है। अब ये चाबी है, अब इससे स्टार्ट नहीं हो रही गाड़ी, तो उसके लिए हम यहाँ से आपको इग्निशन ऑन करके और दिखाते हैं। तो जैसे इग्निशन ऑन करिएगा तो यहाँ पे देखिए ये ताले की लाइट और इंजन लाइट दोनों ब्लिंक कर रहा है। एक बार आपको नज़दीक से दिखाते हैं, ठीक है। ये जो ताले की लाइट है और ये इंजन लाइट जब तक ब्लिंक करेगी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो इसको हम सॉल्व करेंगे, और इसको सॉल्व करने के लिए हमारे पास जो स्कैनर है वो लॉन्च का स्कैन प्लस एक्स स्कैनर है, तो इसी से हम सॉल्व करेंगे। इसके लिए हमने अपना एक कनेक्टर लगाया हुआ है, देखिए यहाँ पे लाइन भी आ रहा है, और आप सेल्फ मारेंगे तो कुछ भी आवाज़ नहीं आएगा, कुछ कटकुट नहीं होगा। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, सबसे पहले आपको एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है, और मीटर में लाइट आ जाएगा। देखिए मीटर में लाइट आने के बाद देखिए आप ये ब्लिंक कर रहा है, इंजन और ताले दोनों की लाइट ब्लिंक कर रही है। तो इसी को हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, स्कैन प्लस एक्स पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको सर्विस फंक्शन में जाना है, यहाँ से इमोलाइजर रीसेट। तो इमोलाइजर रीसेट का जो फंक्शन है और वर्जन है 11.15 है, यहाँ से ओके करेंगे। और ओके करके यहाँ से आपको इंडियन कार्स में महिंद्रा मिल जाएगा। बोला इग्निशन ऑन करने के लिए, ओके हमारा इग्निशन ऑन है, यहाँ से महिंद्रा है, यहाँ से न्यू मेन्यू है और इमोलाइजर है, तो हम इससे कोडिंग करेंगे, ठीक है। उससे पहले एक बार आपको स्कैनिंग करके दिखा देते हैं। तो स्कैनिंग करने के लिए आपको बैक जाना है पूरी तरीके से, और स्कैनिंग में जाके इमोलाइजर और इसमें क्या फॉल्ट है वो भी दिखा देता है आपको। उसके लिए लोकल डायग्नोसिस में जाना है, यहाँ से एशियन में, फिर आपको यहाँ से महिंद्रा इंडिया, ओके। उसके बाद यहाँ से व्हीकल सिलेक्शन में जाएंगे, पैसेंजर व्हीकल है, ये बोलेरो है, बोलेरो पावर प्लस। तो आपको यहाँ पे जाके SLX हेल्थ रिपोर्ट में दिखाएंगे कि क्या क्या इसमें फॉल्ट बता रहा है। तो आपको इमोलाइजर में और ECM में कुछ फॉल्ट वगैरह आएगा जो इसके कोडिंग से रिलेटेड होगा, तो आपको कुछ क्लियर दिखेगा। एक मिनट, तो ये 100% होने के बाद हमें पता चला है कि क्या क्या फॉल्ट आ रहा है इसमें और किस किस के रिलेटेड है। तो जैसे ही 100% होगा एक तरीके का रिपोर्ट खुलेगा और उसमें पता चलेगा कि क्या फॉल्ट है। जैसे अभी EMS में 10 बता रहा है, IC में 2 बता रहा है और इमोलाइजर में 2 बता रहा है। सारे क्लियर करेंगे, और उसके बाद जो फॉल्ट करंट में रहेगा वो कोडिंग से रिलेटेड रहेगा, उसको भी सॉल्व करना पड़ेगा हमें, तब जाके गाड़ी स्टार्ट होगा। 83% हो गया। उसके बाद फिर आपको यहाँ से रिपोर्ट निकालना है और फॉल्ट क्लियर करना है। ऑलमोस्ट 100% हो गया। जाने के लिए तो लॉन्गो चल जाता है। अब आपके साल से निकाल गए तेरा अगला साल इसको देखते जाने है अभी 2 साल पहले। इसके बाद हमें यहाँ पे अब ये देख सकते हैं आप कुछ फॉल्ट आ रहा है जो हिल में, ये PSP शॉर्ट टू ग्राउंड एरर, तो ये हिल वगैरह में क्लियर हो जाएगा। तो जो मेन है आपको ये देखिए B183B00 इमोलाइजर एरर फ्रॉम मैक्सिमम नंबर ऑफ फ्रॉम एटम। चाबी इसकी स्टार्ट नहीं हो रही थी, फिर भी बार बार मारा है सेल्फ, जिसकी वजह से कोड आ गया। इमोलाइजर ऑथेंटिकेशन एरर P1832 P183F मेन रिले अर्ली ओपनिंग एरर। तो जो मेन है ये करंट में तीनों है, वो आपका कोडिंग की वजह से है, कोडिंग होगा सारा ठीक हो जाएगा। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में ये दोनों आ रहा है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इमोलाइजर जो मेन आ रहा है देखिए B2F4200 रॉन्ग TXP और B2F400 ऑथेंटिकेशन फेल टाइम आउट। तो ये सारे फॉल्ट कभी जाएंगे जब आपका इमोलाइजर का कोडिंग हो जाएगा। तो यहाँ सबसे पहले फॉल्ट का रिपोर्ट बना लेते हैं और सेव कर लेते हैं, फिर फॉल्ट क्लियर करेंगे और देखेंगे कि क्या क्या बच रहा है, और इस फॉल्ट को सॉल्व भी करेंगे हम। यहाँ से बैक जाते हैं, एक ही बार में क्लियर DTC क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि क्या फॉल्ट बच रहा है इसमें। अब सारा क्लियर करने के बाद जो मेनली हमारा बच रहा है वो कोडिंग से रिलेटेड बच रहा है, जो B183B00 P1832 और 183F। तो ये तभी जाएगा जब हमारा कोडिंग होगा, ठीक है। तो इस कोडिंग करने के लिए सबसे पहले आपको बैक जाना है, यहाँ से पूरी तरीके से बैक, या फिर आप एप्लीकेशन क्लोज करें, वापस से एप्लीकेशन खोलेंगे। यहाँ से हम सर्विस फंक्शन में जाएंगे, इमोलाइजर रीसेट में जाएंगे,
यहाँ से ओके करेंगे हमारा स्कैनर कम्युनिकेट कर रहा है अपने OBD कनेक्टर से। ओके किया। अब यहाँ पे नीचे जाएंगे इंडियन कार्स में, इग्निशन ऑन है हमारा यहाँ पे, ठीक है, इग्निशन ऑन करने के लिए बोल रहा है। उसके बाद यहाँ से हम ओके करते हैं। यहाँ से महिंद्रा में जाएंगे, फिर न्यू मेन्यू में इमोलाइजर में हमारा इग्निशन ऑन है, ओके कर दिया। अब इसमें आप यहाँ पे DTC क्लियर कर सकते हैं, EMS इमोलाइजर अनलॉक कर सकते हैं, की प्रोग्रामिंग इमोसिंक और की चेक है। तो अगर बोलेरो गाड़ी है और पैसेंजर है तो सबसे पहले हमें की प्रोग्राम करना है और एक ही चाबी हमारे पास, तो 1 ओल्ड की पे क्लिक करेंगे। ओके किया, वापस से बैक, फिर से की प्रोग्राम 1 ओल्ड की। यहाँ से अगर आपका नहीं हो रहा है तो फिर आपको महिंद्रा इंडिया में जाना पड़ेगा, उसके लिए नेट कनेक्ट करना पड़ेगा। हम अपना हॉटस्पॉट ऑन कर लेते हैं मोबाइल का और इसको हम यहाँ से नेट कनेक्ट कर लेते हैं। ये नेट कनेक्ट हो गया, वापस से एप्लीकेशन क्लोज करना है, फिर ओपन करना है। यहाँ से लोकल डायग्नोसिस, अब वापस ACN में जाना है, फिर महिंद्रा इंडिया में जाना है, वर्जन 14.00 है, ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ से हम इमोलाइजर में जाएंगे, यहाँ से फिर न्यू इमोलाइजर। उसके बाद फिर आपको क्या करना है, की प्रोग्रामिंग एंड इमोसिंक, इंटरनेट ऑन है, इग्निशन ऑन है, ओके। फिर यहाँ पे ऑटो आइडेंटिफाई। अब हमको यहाँ पे क्लियर DTC में जाके क्लियर EMS DTC करेंगे, क्लियर इमो DTC करेंगे। अब वापस से बैक जाएंगे और आपको की इन्फॉर्मेशन में दिखाते हैं। इसकी ID ब्लैंक आएगी, इसकी कोडिंग नहीं हुई है, इसकी वजह से देखिए अब ये FFF करके आ रहा है। पहली चाबी जो कोड थी वो तो खो गया है, जो दूसरी चाबी इसमें जो लगी हुई है विदाउट रिमोट वाला, तो कोड नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ पे FF करके आ रहा है। तो इस पर यहाँ से बैक जाएंगे और यहाँ से इमो सिंक पे क्लिक करेंगे और हमारे पास 1 की है तो प्रोग्राम 1 पे क्लिक करेंगे और 3 ऑप्शन आ रहा है। पहला ऑप्शन है इमोलाइजर सिंक कब करना है, जब अगर आप ECM चेंज करें तो पहला ऑप्शन में, अगर आप इमोलाइजर का कोडिंग कर रहे हैं, इमोलाइजर चेंज करें तो दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करें, और कोई पार्ट नहीं चेंज करें तो ये सेकंड ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन। तो थर्ड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे क्योंकि हम कुछ भी चेंज नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा आपको। लॉगिन हो गया सक्सेसफुली। थोड़ा सा प्रोसेस लंबा होता है, वापस से ओके करेंगे, फिर से इमो सिंक में जाएंगे, फिर प्रोग्राम 1 केस इमो सिंक नो पार्ट रिप्लेस। अभी हमें यहाँ पे ऑप्शंस खुल जाएंगे गाड़ी सेलेक्ट करने के लिए, तो उसमें हमें बोलेरो सेलेक्ट करना है, ठीक है। ये सारा फंक्शन ऑनलाइन हो रहा है दोस्तों। अब यहाँ से हम बोलेरो सेलेक्ट करेंगे। बोलेरो सेलेक्ट करने का हमारा कोडिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। अब ये प्रोग्राम सक्सेस हो गया, बोल रहा है टर्न ऑफ इग्निशन फॉर 2 मिनट, ओके करेंगे। यहाँ से बैक जाके क्लियर EMS DTC और क्लियर इमो DTC करेंगे, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ से हम स्विच ऑफ कर लेंगे, क्योंकि ये UICU है तो थोड़ा सा परेशानी होगा आपको। और यहाँ से स्विच ऑफ करने के बाद आपको यहाँ पे बाएं साइड में जो रिले रहता है उसका कट ऑफ होने का इंतजार करना है। जैसे ही कट ऑफ हो जाएगा 10 से 15 सेकंड में आपको यहाँ से स्विच ऑन करना है। अब हम थोड़ा देर वेट किए, इग्निशन ऑन करते हैं और आपको मीटर पे कंडीशन दिखाते हैं। देखिए अब ये लाइट जो था, ताले की लाइट चली गई है। हम स्विच ऑफ किए, स्विच ऑफ करेंगे। अब एक बार सेल्फ मार के देखते हैं, अभी भी सेल्फ नहीं ले रहा है, यानी कि अब इमो प्रोग्राम होने के बाद हमें की प्रोग्राम भी करना पड़ेगा। उसके लिए भी हमें जो प्रोसेस है, आपको वापस से यहाँ से बैक जाना है और प्रोग्राम कीज पे जाना है, ये इस पर क्लिक करना है।
उसके बाद देखिए द फर्स्ट की वाज प्रोग्राम सक्सेसफुली वेदर टू प्रोग्राम सेकेंड की एक ही चाबी है हमारे पास, तो एक ही चाबी कोडिंग करनी है। अब यहाँ पे नो कर देंगे। अब बोला प्रोग्राम सक्सेस, टर्न ऑफ इग्निशन फॉर 2 मिनट, ओके करेंगे। वापस DTC क्लियर कर लेते हैं। क्लियर फॉल कोड, क्लियर EMS कोड, क्लियर EMO DTC। हाँ सर दोनों क्लियर हो गया। बस उसके बाद थोड़ा देर स्विच ऑफ करके वेट करते हैं। तभी स्विच ऑफ करने के बाद थोड़ा देर वेट करने के बाद वापस से स्विच ऑन करने पे ये लाइट ब्लिंक कर रहा है। तभी एक और प्रोसेस है जो हमें करना पड़ेगा, तो उसके लिए भी हम यहाँ पे क्या करेंगे, आपको यहाँ से बैक जाना है और वापस से बैक जाके आपको यहाँ पे ओल्ड इमलाइजर, ओल्ड की प्रोग्रामिंग इमोसिंग, ऑटो आइडेंटिफाई, कौन अब यहाँ से हमें ऑटो आइडेंटिफाई करने के बाद प्रोग्राम की सक्सेसफुली प्रोग्राम की हो गया। डू यू वांट टू प्रोग्राम अदर की, नो पे क्लिक करते हैं। वापस से इसका स्विच ऑफ करते हैं और थोड़ा देर वेट करते हैं। तो दोस्तों 2 मिनट हो गया है। अब हम इसको स्विच ऑन करते हैं। थोड़ा सा परेशानी होगा आपको क्योंकि ये एक चाबी लॉस्ट हो गया, एक चाबी है इसका और ID 14 UIC इमलाइजर लगा हुआ है, ठीक है। तो इसमें मैंने जो प्रोसेस किया वो सारा आप देखेंगे शुरू से अंत तक समझ में आ जाएगा। अब इसको हम स्विच ऑन करते हैं। अब आपको मीटर पे दिखाते हैं जो इंजन की लाइट है और जो ताले की लाइट है वो आके चली जा रही है। ऑन किया, ये जो ताले वाला लाइट है और इंजन वाला लाइट दोनों आके चला जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे हम न्यूट्रल चेक कर लेते हैं। अब सेल्फ मारते हैं, देखिए हमारा गाड़ी स्टार्ट हो गई। ये थोड़ा सा परेशानी है लेकिन गाड़ी स्टार्ट हो गई। एक बार और आपको वापस से स्टार्ट करके दिखाते हैं क्योंकि यहाँ पे RPM का काटा उठ रहा है तो आवाज़ भी आ रहा होगा। वापस से अगर बंद किया और एक बार ऑन किया और चालू करते हैं, फिर से चालू हो गया। इस तरीके से आप जो बोलेरो का पावर प्लस है उसका चाबी कोडिंग कर सकते हैं। अगर आपका लॉस्ट केस एक चाबी खो गया, एक चाबी आपके पास है और स्टार्ट नहीं हो रहा, तो इसके लिए ये प्रोसेस है। हमने ScanPlus X का इस्तेमाल करके चाबी कोडिंग किया। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव ए नाइस डे। प्लीज़ लाइक एंड शेयर माई वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।